साउंड एक ऐसी चीज है जिसको सुनने के लिए कोई ना कोई मीडियम या माध्यम की जरूरत होती है, चाहे वो सॉलिड हो या लिक्विड या फिर एयर। बिना माध्यम के किसी भी साउंड को सुन पाना मनुष्यों के लिए नामुमकिन है। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको हमारे सोलर सिस्टम में मौजूद प्लैनेट्स और स्टार्स के साउंड सुनाने वाला हूँ। अब आप लोगों को ये लग सकता है कि स्पेस में तो कोई मीडियम ही नहीं है, तो फिर इन प्लैनेट्स के साउंड को सुन पाना कैसे संभव है। दरअसल मॉडर्न साइंस के बदौलत आज की इस एडवांस टेक्नोलॉजी के समय में अंतरिक्ष में मौजूद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को मैकेनिकल वेव्स में कन्वर्ट किया जा सकता है, जिसके कारण हम यूनिवर्स में मौजूद तरह तरह की आवाज़ें सुन सकते हैं। और एक बात, आप ये मत समझना कि ये सारे आवाज़ खुद प्लैनेट्स द्वारा की जाती है, बल्कि ये आवाज़ें ग्रहों के मैग्नेटिक वेव्स से रीडिंग के तौर पर ली जाती है, जिन्हें साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया जाता है। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस वीडियो में बहुत सी इंटरेस्टिंग साउंड्स आपको सुनने को मिलेगी। और वीडियो का पूरा मजा लेने के लिए हेडफोन्स को यूज करना मत भूलना। सो लेट्स बिगिन। बुध ग्रह की आवाज। शुक्र ग्रह की आवाज। पृथ्वी की आवाज। मंगल ग्रह की आवाज। बृहस्पति ग्रह की आवाज। शनि ग्रह की आवाज। यूरेनस ग्रह की आवाज। नेपच्यून ग्रह की आवाज। प्लूटो की आवाज।
सूर्य की आवाज़। चांद की आवाज़। और आखिर में हमारे ब्रह्मांड की आवाज़। इनमें से कौन सी आवाज़ आपको सबसे अच्छी लगी, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब के बगल में उस बेल को ज़रूर ऑन कर देना ताकि आपको नए वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।